पिछले 5 दिनों से भारत के हर तीसरे व्यक्ति को गले में खराश, गले में जलन, सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या हो रही है। तो मैं आज आपको एक ऐसा तरीका बताता हूं जिस तरीके का इस्तेमाल भूटान के लोग करते हैं और जिस तरीके का इस्तेमाल करके आप मात्र 1 दिन में ठीक हो जाओगे। देखो, उसके लिए आपको 4 बड़ी लौंग लेना है और 2 बड़ी इलायची लेना है और उसको इस तरह से गैस में जला लेना है। जब वो पूरी तरह से जल जाए तो उसका चूरा करके एक कटोरी में डालकर उसमें 2 बूंद अदरक की और 2 बूंद शहद की डालकर एक पेस्ट बना लेना है और उसको थोड़ी थोड़ी देर में चाटना है। दिन में 2 बार ऐसा करना है। अगले दिन तक आप पूरे ठीक हो जाओगे और ये बात भारत के हर व्यक्ति तक शेयर कर देना।